हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेडिसिन न्यूज में। एक ऐसा कफ सिरप के बारे में बताने वाला हूं जिसके ग्रहण करने से आप कफ दूर कर सकते हैं। इसको लेने की सही तरीका क्या है और इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है, हम इस वीडियो में बताने वाला हूं। शुरू से अंत तक वीडियो देखते रहिए। हेलो फ्रेंड्स, अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे और बेल आइकन घंटी दबा दीजिए। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं टॉरक्स काउज सिरप। फ्रेंड्स, देख सकते हैं टॉरस काउज सिरप अलविदा खांसी। फ्रेंड्स, देख सकते हैं डेफी हाइड्रोमाइन HCl 3 पिन हाइड्रेट एमोनियम साइट्रेट एंड सोडियम साइट्रेट इन ए फ्लेवर मेंथोलेट सिरप 22। फ्रेंड्स, देख सकते हैं कॉम्पोजिशन डेफी हाइड्रोमाइन 12.5 हाइड्रोक्लोराइड terpene hydrate 7.5 mg ammonium chloride 125 mg sodium chloride 55 mg dose as directed by physician for bottle better result or should be taken with लुकिंग वेयर वाटर। फ्रेंड्स, देख सकते हैं टर्क्यू फार्मास्यूटिकल कंपनी ने मैन्युफैक्चरिंग किया है और इसका प्राइस देख सकते हैं फ्रेंड्स 99 रुपीज़। बहुत ही आसानी से मेडिकल स्टोर में मिल जाती है, वहाँ से आप खरीद सकते हैं या परचेस कर सकते हैं। जब भी इसका सेवन करें डॉक्टर से सलाह ले लीजिए, उसके बाद सेवन करें। और इसको लेने की सही तरीका क्या है? 2 चम्मच सुबह में और 2 चम्मच दोपहर में, 2 चम्मच रात में लेना है। आप इसका गेटअप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसी तरह का होगा बोतल। बहुत ही अच्छा कंपनी है। और इसका साइड इफ़ेक्ट आपको उल्टी हो सकती है और बेचैनी सी आपको दिख सकती है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।